Good morning, students. In the previous class, we discussed the poem Inchcape Rock by Robert Southey. This is a romantic poet that I have discussed in the later class. So today we are going to discuss the chapter Unit 2 and Unit 3, and the message of the poem is, as you sow, so shall you reap. This is a message of the poem, the Inchcape Rock. Jemiti bunibo, semiti tome katibo. That is as you sow, so shall you reap. Ame discussion kariba, ame dekhiba, analysis kariba. The poem, jo next part is Unit 2 and Unit 3. How the poem is symbolic one, how the poem is structured, and how the poem says about Unit 2 and Unit 3. Unit 1. I'm discussing Unit 1 रे Sir Abbot, the monk, a Abbot of Aberbrothok, he flashed the bell to save the life of mariner, to save the ship of the mariner, and he flashed the bell in Inchcape Rock with a floating wire. In the Unit 1, and he the mariner hears the ring of the bell, and blessed him, the Abbot of Aberbrothok. ତାଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦଉଥିଲେ ଯେତେବେଳେ ସେ ଶୁଣି ପାରୁଥିଲେ ସେ ଘଣ୍ଟି, ସେ ଇନସ୍କେପ୍ ରକ୍ ର ଘଣ୍ଟି ଯେତେବେଳେ ଶୁଣି ପାରୁଥିଲେ, ସେମାନେ ସେ ତାଙ୍କର ଗତିପଥ ବଦଳାଉଥିଲେ, ଅନ୍ୟ ଦିଗରେ ଯାଉଥିଲେ ଆଉ ସେପଟେ ଯାଉନଥିଲେ, ତ ତାଙ୍କର ସିପ୍ଟା ମଧ୍ୟ ବା ତାଙ୍କର ନିଜର ଜୀବନ ମଧ୍ୟ ବଞ୍ଚି ଯାଉଥିଲା, ସେ ସେଭ୍ କରିପାରୁଥିଲେ। ସୋ ଆମେ Unit 2, Unit 3 पढ़िया पूर्व तार किछि डिफिकल्ट वर्ड्स देखिबा। स्पेक अछि गोटे वर्ड कहिछि, तार भितर कहूछि very small spot. That is a very small spot. Mirth means delight or happy. Plug means damage koriba, that is kill, damage koriba jeta bhangi doba. Plunder means that is looted, loot koriba। हम देखिबा Unit 2 Unit 3 रे किछि इंटरेस्टिंग, it is an interesting story. Ballads, it is a ballad. It is in the form of ballad. Ballad tells a story with specific rhyming scheme. Ballad যেটা লেখা যায় in short stanza রে 8-10 stanza রে লেখা যায়, but it is too little bit long poem. Plundered means loot, has means fog মানে যে কুহুড়ি যেটা কোয়া যায়, and real means heavy strong, class means can able to hear. Rhyming pattern rhyming pattern, that is A, B, 17 stanzas there, and 4 lines. Stanzas consists of 4 lines. So the message of the poem is, as you sow, so shall you reap. This is the message of the poem, and the poem is didactic in nature. Didactic in nature, that means it is a teachable one. It is a teachable one. So let's start with your poem in the Inchcape Rock with Unit 2 and Unit 3. How the poem is interesting, how the poem says about. So let's start. Ebe हम start करिबा Inchcape Rock poem ro Unit 2. The sun in the even was shining gay. All things were joyful on that day. The seabirds screamed as they wheeled round, and there was a joyance in their sound. This stanza delivers a cheerful atmosphere, as it generally happens before every disaster. इस स्टांजा कौन कहूची, एटा गोटे आनंददायक परिवेश रो इस स्टांजा गोटे सूचना दउची, गोटे बहुत भल माने एटमॉस्फियर अछि, बहुत खुशी और बहुत आनंददायक एटमॉस्फियर, अत्यंत मनोरम परिवेश जेटा कि आम कहवा। द सन इन द इवेन वाज शाइनिंग ए, सूर्यंकर जो आकाश रे सूर्यंकर उज्जवल रश्मिर धारा प्रभावित होतला। आनंद उल्लास, ऑल थिंग्स वेर जॉयफुल ऑन दैट डे, सबआडे आनंद उल्लास खेली जाइतिला से दिन, चारिआडे सबआडे आनंद उल्लास खेली जाइतिला। द सी बर्ड्स स्क्रीम्ड एज दे व्हील्ड राउंड, द सी बर्ड्स सामुद्रिक पक्षी चारिआडे घूरी बुलुतले, चारिआडे
जो आनंद रे से चित्कार करतुले से माने दे व्हील्ड अराउंड चारडे घुरी बोलतुले एंड देयर वाज ए जयंस इन देयर साउंड तांकर जो काकली थिला जो तांकर जो साउंड थिला तांकर जो काकली थिला सेटारे से बहुत आनंद दउतला बहुत आनंद परिवेश थिला on a particular bright day everything looked joyful the seabirds were flying over the sea and screaming in joy आनंदर चित्कार करतुले तांकर काकेळ शब्द बा तांकर जो साउंड आस्तला अत्यंत आनंददायक थिला it delivers a cheerful atmosphere as it generally happens before every disaster जेमिति गोटे झड़र पूर्वाभास दउतला ए परिवेश जेमिति गोटे दीपटीए लिभिबा पूर्व बहुत बड़े बहुत जोर से जले सेमती गोटे एमती भल परिवेश थिला जोटा कि गोटे झड़र पूर्वाभास बिफोर झड़ पूर्वर पूर्वाभास गोटे दउतला सो देखिबा वर्तमान नेक्स्ट आंसर कोन होची द बॉय ऑफ द इंचकेप बेल वाज सीन ए डार्कर स्पेक ऑन द ओशन ग्रीन सर राल्फ द रोवर walked his deck and fixed his eye on the darker speck. In the stanza of the poem, Sir Ralph is introduced for the first time. Sir Ralph जोड़े थिले जे कि फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस होइछंती on that fine day जे अत्यंत बहुत भल दिन रे बा किछि नाही समुद्र पूरा शांत अछि ठीक ठाक अछि द बॉय on the Inchcape Rock was clearly visible. The boy जो बांधा होइतला जो Inchcape बेल जो बांधिले Inchcape Rock ऊपर बॉय ऊपर जो बांधिले Abbot of Aberbrothok सेटा अत्यंत भाबरे पूरा देखा पूरा क्लियरली विजिबल होतला क्लियरली देखा होतला एज इट वाज ए ब्लैक स्पॉट जेमति गोटे ब्लैक स्पॉट देखा जाए सेमतिका इन द ग्रीन ओशन सेमति गोटे देखा होतला ब्लैक स्पॉट भले गोटे देखा होतला बाहर दूर टिके ब्लैक स्पॉट भले देखा होतला से घंटेटा बट क्लियरली विजिबल होतला से जिनसटा सर राल्फ रॉवर went on to the deck of his vessel and gazed at the dark spot of the boy से तांको डेक ऊपर को गले एवं से देखुतले गेस्ट एंड फिक्स्ड हिज आई ऑन द डार्कर स्पेक एवं ता आखि को पूरा फिक्स्ड करथिले बा देखुतले गेस्ट एंड गेस्ट निरीक्षण से देखुतले तांक से स्पॉट टाको से देखुतले तांकर से जो भाषामान जो अवस्था थिबा जो नचर जो भाषामान अवस्था थिबा Inchcape बेल टाको से देखुतले पूरा तांकर आईटा फिक्स्ड हितला से डार्कर स्पेक ऊपर सो इन द नेक्स्ट stanza he felt the cheering power of spring it made him whistle it made him sing his heart was mirthful to excess but the rover's mirth was wickedness so बसंत ऋतुर आगमन बा बसंत ऋतुरे रोमांचित होई से अत्यंत उत्फुल्लित होई पड़छंती गीत मध्य गाउछंती सिटी मध्य मारुछंती डेक ऊपर रही से सिटी मध्य मारुछंती इट मेड हिम व्हिसल इट मेड हिम सिंग गीत मध्य तांको से जो बसंत ऋतुरे से अति रोमांचित होई उठिछंती एवं अत्यंत खुशी होइछंती चेयरफुल होई पड़छंती से पई से गीत मध्य गाइछंती व्हिसल मध्य मारुछंती डेक ऊपर रही कि हिज हार्ट वाज mirthful to excess तांको हृदय मत अत्यंत अभरजय हेइछि अत्यंत खुशी अत्यंत आनंद हेइछंती दिस stanza deals with the Ralph's feelings and thoughts तांकर जो फीलिंग्स तांकर जो भावना और तांकर चिंताधारा इस stanza रे सेटा प्रेजेंट हेइछि he was delighted at the good spring atmosphere से अत्यंत खुशी हेइछंती जो बसंत ऋतुर जो परिवेश रो से अत्यंत डिलाइट हेइछंती अत्यंत आनंदित हेइछंती he was making whistling sound and singing in joy. He was actually overjoyed, but the river's mirth was wickedness. That means, but no one knew that a sinful thought in his mind was behind this happiness. तांकर खुशी भितरे बा तांकर जो देखि जो चेहरा जो खुशी थिला ता भितरे गोटे दुष्टामीर छाई जिमती लुचि रहितला but the rover's mirth was wickedness जो खुशी थिला तांकर जो खुशी बा तांकर जो आनंद थिला तांकर हैप्पीनेस थिला जो ता मध्ये गोटे दुष्टामीर छाई लुचि रहितला wickedness that means छाई गोटे दुष्टामीर छाई
No one knew that sinful thought in his mind was behind this happiness. এই happiness বা ଖୁସିର କାରଣ ପଛରେ ଗୋଟେ ଚାଲ ଥିଲା যেটা କି କେହି ଜାଣି ପାରି ନଥିଲେ. So in next stanza, his eye was on the Inchcape Float. Quoth he, my man, put out the boat and row me to the Inchcape Rock, and I will flag the Abbot of Aberbrothok. That means previous stanza रे तांकर feelings और thoughts deals ହେଇଥିଲା ବା feelings तार कौन थिला thoughts कौन थिला तांकर से विषय हम discussion करथले. This stanza Rover himself speaks and reveals his desire. तांको इच्छा को से प्रतिपादन करथिले. तांकर जा feelings थिला बा सेटा हम previous stanza रे देखुथिले, but in this stanza he reveals his desire. His eye were fixed on the floating boy on the Inchcape Rock. से तांको से जो floating boy ऊपर जो थिबा Inchcape bell ऊपर तांको आंखे पड़िथिला. His eye was on the Inchcape Float. Quoth means said. That is old English is used. Quoted that means said बा से कहिले my man माने मो तांकर जो पदातिक बाहिनी बा तांकर जो थिले मेंबर्स बा तांकर जो लोकमान थिले तांको कहिले put out the boat को फिटाई and boat को फिटाई दो एवं row me to the Inchcape Rock मते Inchcape Rock को नहीं चलो and I will flag the Abbot of Aberbrothok. वो flag means it means damage जेटा कि डैमेज करिवे बा भांगी देबे बा काटी देबे. That means the Abbot of Aberbrothok जो Abbot से जो Inchcape bell लगेई थिले सेटा को से डैमेज करिवे. So Sir Ralph the Rover ordered his crew means तांकर जो सैन्य तांकर जो थिला crew members से ship रो to take the boat to the Inchcape Rock. Then he says that he is going to plug, kill or destroy. That means ताको मारिबे बर भांगी देबे. The good work of the Abbot of Aberbrothok से जो good work थिला लोकमान ताको से प्रशंसा करतले से जो मो को जे कि Inchcape bell लगई थिले Inchcape Rock ऊपर bell लगई थिले floating boy ऊपर ताको से destroy करिवे. सेति पय से ताको crew member को ऑर्डर देले take me to the Inchcape Rock. The next stanza, the boat is lowered, the boatmen row, and to the Inchcape Rock they go. Sir Ralph bent over from the boat, and he caught the bell from the Inchcape Float. This stanza describes the robbersmen took the boat to the Inchcape Rock. तांकर क्रू मेंबर्स तांको बोट को नहीं छंती तांको से Inchcape Rock पाको the boat is lowered. The boat टिके lower है इसरची. So there he bent over the boat and caught the bell from the rock. से bent छुंकी की बा से जो हमरो से जो नई की से Inchcape Rock पाको जाई छंती एवं bent over from the boat and he caught the bell बेल्ट काटी दैछंती फ्रॉम द Inchcape Float. से जो Inchcape रे फ्लोट होतला बोया ऊपर से बेल्ट को से काटी दैछंती. से जो आदेश देथिले तांको बोट को प्रस्तुत करे में बोट ऑलरेडी रेडी हिज द बोट इज लाइट बोट ऑलरेडी रेडी हिज द बोटमैन रो जे के नाविक जे से तो ऑलरेडी ताको नहीं है बोट टाको एंड टू द Inchcape Rock एंड दे गो. Sir Ralph bent over from the boat टिके झुकी की से जाइछंती बोट रो जाइछंती एवं he caught the bell से बेल टाको काटी दैछंती. जेहेतु Inchcape Rock देखा जाउतला ओटे फाइन डे थिला तो सेति पय से देखा होतला तो से जाईकी आराम से एटा को काटी दैछंती. Inchcape बेल टाको जो बेल लगाइतला सेटा को काटी दैछंती. इन द नेक्स्ट stanza down sank the bell with a gurgling sound. The bubbles rose and burst around. Quoth Sir Ralph, the next who comes to the rock won't bless the Abbot of Aberbrothok. तांकर जो दुष्टामी थिला से जो चाहिथिले सेटा को से फुलफिल कर देले जे Inchcape bell टा काटी की. This stanza pictures how the bell was sinking down making the bubbling sound. केमिति जो घंटेटी बुड़ीला कळकळ शब्द करी समुद्र जल रे घंटेटी बुड़ी गला. Down sank the bell with gurgling sound.
जो गर्गलिंग कल कल शब्द करी ए घंटाटा घंटाटी बुड़ी गला द बबल्स रोज एंड ब्रस्ट अराउंड एपिडाला ब्लूम फुटी उठला जमती जमती गोटे जिनस बुड़िले जिनस फुटी उठे बबलिंग साउंड हुए सेमती जिनसटा बुड़िला बेले से फुटी उठला द कोथ्स सर राल्फ सर राल्फ चित्कार करी कहले द नेक्स्ट हु कम्स जे तापर आसीबो ए रॉक पाक आसीबो वोंट प्लेस द आबट ऑफ आबरब्रथक आउ से आशीर्वाद देवे ना जमती आशीर्वाद दौले जहाँ शुणिक इंचकेप घंटी को शुणिक जमती आशीर्वाद दौले जहाँ बहुत भल काम करते जी आसो नेक्स्ट टाइम से आउ बेल घंटी शुणी पार नहीं से कोटी से धक्का खाइब आ मर आ से आशीर्वाद देवे ना समुद्र जल बुड़िला जो घंटीटा बुड़ला कल कल शब्द करी दृश्य हो बहु पानी फटका अदृश्य है तत्क्षण सांगे सांगे अदृश्य हो गला जो बेलटा बुड़िला हाउ द बेल सिंकिंग डाउन मेकिंग द बबलिंग साउंड बबल्स रोज एंड ब्रस्ट राउंड सर राल्फ वाज हैप्पी थिंकिंग दैट द बेल वुड सेव नो मोर शिप्स एंड द सीमैन से बहुत खुशी होता द बेल जमी सेव करूला अन्य लोक मान आउ शिप मान से हो पार ना everything will smashed so the seamen would no longer bless the abbot आउ जमती आशीर्वाद देवे ना जमती दौले आ सेमती आशीर्वाद देवे ना एबे देखियो यूनिट 3 Sir Ralph the Rover sailed away he sourced the seas for many a day and now grown rich with plundered store he steers his course for Scotland's shores प्रतिशोध तो नहीं गले प्रतिशोध नहीं से विभोर खुशी रे बाहुड़ी गले विभोर खुशी रे गले ही सोर्स द सीज मीन्स समुद्र विभिन्न स्थान जल यात्रा कले एंड नाउ ग्रोन रिच विथ प्लंडर्ड स्टोर जो धन संपत्ति लुंठन करी से बहुत धनी ही जाइथिले प्लंडर्ड मीन्स लुंठन करबा से रिच ही गले धनी ही गले लुटेड कले जो ग्राफ्ट कहते ग्राफ्ट जो धन संपत्ति जो लुंठन करी से बहुत धनी हो गले से चिंता कले जे स्कॉटलैंड कूल को से आगे जीवे स्कॉटलैंड कूल को से जीवे से चिंता करते ही स्टीर्स हिज कोर्स फॉर स्कॉटलैंड शोर सो हियर साल्फ रबर देन सेल्ड अवे फ्रॉम द रॉक देयर आफ्टर ही हैड रॉब्ड एंड लूटेड मेनी शिप्स सबू शिप को लुठन करते डंका बा जहाज गुड़ा को लुठन करते एंड which met accidents crashing to the Inchcape Rock से सुजोग बोली भाभी नहीं जे गुड़ाक Inchcape Rock रे बाड़े ही धक्का खाई जोड़ा माने भांगी जाऊला से लुंठन करते से जो मैंने एक्सीडेंट रे पड़ुले एक्सीडेंट होता से अत्यंत दयन अवस्था से लुंठन करते ही इज नाउ रिच मैन विथ ऑल द लुटेड ट्रेजर्स से जो लुंठन करते धन गुड़िक नहीं से बर्तमान रिच होते धनी होते एंड टुडे ही इज गोइंग टू द स्कॉटलैंड शोर विथ हिज शिप से बर्तमान बाहर जावाई स्कॉटलैंड समुद्र कूल को स्कॉटलैंड कूल को से आगे चलते सो थिक हैज ओवरस्प्रेड द स्काई द कैंट सी द सन ऑन हाई द वाइंड हाथ ब्लोन ए गैल ऑल डे एट इवनिंग इट हाथ डाइड अवे सो एबे से चिंता कर स्कॉटलैंड कूल को जीवे सो थिक हैज ओवर स्प्रेड द स्काई हठात कौन है गोटे घन कुहुड़ी आच्छन्न हो आकाश रे आच्छन्न हो पूरा चारिआडे कुहुड़ी घेरी मेघर कुहुड़ी दे कैन नॉट सी द सन ऑन हाई सूर्य को से देखी पारना सूर्य को से उच्च आकाश बुकरे देखी पारना द वाइंड हैथ ब्लोन ए गेल ऑल डे hath means has I have already told hath means that is old English has that means has the wind has blown a gale all the day gale means here that is प्रचंड जेटा कि cyclonic wind से बहुची the wind has blown a gale all day दिन सारा गोटे समुद्र झड़ जमी समुद्र गोटे भयंकर झड़ से भाया गोटे पवन गोटे दौर एट इवनिंग इट हाथ डाइड अवे आ इवनिंग रे
से सार रलभर चिंता कर इवनिंग डे एट इवनिंग इट हैज डाइड अवे पवनर बेग पूरा कमी जाता से जो पवनटा बहुतला द वाइंड हैज ब्लोन ए गेल ऑल डे एट इवनिंग इट हैज डाइड अवे इवनिंग रे पूरा दिन शेष होगा पर इवनिंग जिते आसला से पवनर बेग पूरा थमीगला ऑन द डेक द रोवर टेक्स हिज स्टैंड सो डार्क इट इज दे सी नो लैंड Quoth Sir Ralph, it will be lighter soon, for there is the dawn of the rising moon. जेहेतु से स्कटलैंड रो कूल को यात्रा कर तो से मझे से फसी जाइछन्ति से जानी पाना गोटे भयंकर झड़ भयंकर पवन आसी दिन में रात से जस्ट संध्या हल सब थमी जाइए आउ से टेक उपर स्टैंड ठिया होइछन्ति सो डार्क इट इज दे सी नो लैंड एते भयंकर एते घन अंधकार थिला जे से कौन सी लैंड को बा कौन सी भूमि को देखि पार नथिले कोथ सर राल्फ बा राल्फ सर राल्फ कहउछन्ति कोथ मीन सेड बा से टोल्ड से कहउछन्ति इट विल बी लाइटर सून बहुत शीघ्र कौन है माने दिन बहुत शीघ्र जल्दी देखा आम देखिपर सब किसी फॉर देयर इज द डॉन ऑफ राइजिंग मून चंद्र आगमन आम सब देखिपर घन अंधकार भय कर ना अल्प समय जो आकाश घन अंधकार दूर हो चंद्रर उदित बा चंद्रर आगमन सब किसी दूर हो सो हियर द रिवर इज नाउ the rover is now on the deck of his ship they can't see the land as it is very dark dark होइतो से देखि परनांती Sir Ralph assures that the moon will appear soon and so there will be light जेहेतु चंद्र आसीबे हूँ किसी मात्र तांको आलोक रे हम किछि देखि परिबा canst hear said one the breakers roar for me thinks we should be near the shore now where we were I can't tell but I wish we could hear the Inchcape bell किछि से सुनी पारनांती can't hear that means सुनी परछि can't hear said one the breakers roar लो जेमती और माने कुळ शब्दटा जेमती भांगुछि नदी मुहार जेमती भांगुछि से जो गर्जन तरंगमालार गर्जन से कहले से शुणी पार्छन्ति भाबुछि मु आमे फॉर मी थिंक्स मु भाबुछि वी शुड नियर द शोर आमे जेमती समुद्र कूल रे पहुँची गलानी जेमती तळंगमाला गर्जन आसुछि आम भाबिले से भाबुछन्ति से तांकर जने नाविक भाबुछन्ति बा तांकर जने मेन भाबुछन्ति जे आमे शोर निकटतर हेई परछु हेई जाइछे नाउ वेयर वी आर आई कैन टेल वर्तमान आमे केउठी अछु आमे मु कहि परिबी नाही बट आई विश वी कुड हियर द इंचकेप बेल से रिग्रेट करछन्ति जदि आमे इंचकेप बेल रो घंटे सुनी परथांतु तो आमे सेटा हमकु से गाइड करथांता जे हां एठी आमे अछु in this taja the raftsman says that he hears the roaring sound of the waves breaking against something कोन सी जो गुटे जिंस भांगुयार साउंड ता से सुनी परछन्ति so he hopes they should be near द शोर से जो जेहेतु जमी तरंगर लहड़ी जमी भांगे समुद्र मुहार से भावुं आउ से भावुं आम शोर निकटतर अच्छु ही ऑल्सो रिग्रेट्स दैट द इंचकेप बेल इज नो मोर इंचकेप बेल आउ नाही एज इट कुड गाइड देम इन दिस सिचुएशन ये जो सिचुएशन थिला ये जो सिचुएशन अच्छी ये सिचुएशन आमको से ओवरकम करता जदि इंचकेप बेलटा था ये किए रिग्रेट करुँच ना तांकर जने मेन सर राल्फ रोवर जने मेन बा लोक सेटा को रिग्रेट करुँच देखा दे हियर नो साउंड द स्वेल इज स्ट्रॉन्ग दो द वाइंड हैज फॉलन दे ड्रिफ्ट अलोंग टिल द वेसल स्ट्राइक्स विथ ए शिवरिंग शॉक ओ क्रिस्ट इट इज द इंचकेप रॉक बर्तमान बट नो साउंड वाज देयर द टाइड्स वेर वेरी स्ट्रॉन्ग बहुत जो ढेउ समुद्र ढेउ बहुत स्ट्रॉन्ग हो सारी बहुत जोर आसुला द रोवर एंड हिज टीम आर ड्रिफ्टिंग एलोंग विथ द शिप ड्रिफ्टिंग एलोंग विथ द शिप जो ड्रिफ्टिंग जो शिपटा को से हलैलानी जो ढेउटा एत जोर आसुला शिपटा को से हलैलानी
Suddenly the vessel gets a jerking. That means suddenly shivering shock. The vessel strikes with a shivering shock. Shivering means a दारुण धक्का, trembling jolt. अत्यंत जोर से धक्का खाइगला. Suddenly the vessel gets a jerking. They all realize that the vessel has hit the Inchcape Rock. Say Inchcape Rock रो पहाड़ ऊपर जेमती धक्का खाई जो क्रिस्ट से अत्यंत ओ क्रिस्ट दैट मीन्स से जिसु ई जो Inchcape Rock टा तांको ପାଇଁ काळा हे गला. द Inchcape Rock रे तांको भेसल टा बा तांको शिप टा स्ट्राइक करछि जाय कि माड ही जाय कि दारुण धक्का हिछि. The Sir Ralph the Rover tore his hair. He crossed himself in his despair. The waves rose in on every side. The ship is sinking beneath the tide. Sir Ralph Rover ତାଙ୍କର କେଶକୁ ଛିଡ଼ାଇଲେ. ତାଙ୍କ ବିଚଳିତ ଅତ୍ୟନ୍ତ ବିଚଳିତ ହୋଇ ତାଙ୍କ କେଶକୁ ଛିଡ଼ାଇଲେ. ନିଜକୁ ଅଭିଶାପ ଦେଲେ. He crossed himself in his despair. ଅତ୍ୟନ୍ତ ହତାଶ ହୋଇ ନିଜକୁ ଅଭିଶାପ ଦେଲେ. ଏବଂ the waves rose in on every side. ତାଙ୍କ ଶିପ୍ କୁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ଭେସଲ୍ କୁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ୱେବ୍ସ ଗୁଡ଼ିକ ଘେରି ଯାଇଥିଲା ବା ଚାରିଆଡ଼ୁ ପଶିଯାଇଥିଲା. The ship is sinking. ସେ ତାଙ୍କ ଭେସେଲଟା ବୁଡ଼ିବାକୁ ଲାଗିଥିଲା. beneath the tide. ଟାଇଡ୍ର ବା ଯେଉଁ ଢେଉର ତଳେ ସେ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ବୁଡ଼ିବାକୁ ଲାଗିଥିଲା. The Sir Ralph Rover pulls his hairs in frustration. He curses himself for his evil deeds. ତାଙ୍କର जो थिला इविल कामटा थिला तांकर जो पापटा थिला सेतपय से निजे अभिशाप दउतले. Meanwhile the water fills in every corner of the vessel and it starts sinking in the sea. In the last stanza of the poem, but even is his dying fear, one dreadful sound could the rover hear, a sound as if with the Inchcape bell the devil below was ringing his knell. In the last stanza of the poem, as the rover is dying, he hears a sound like the ringing of the Inchcape bell. से शुणी पार्छन्ति जेमती तांको मृत्युर घंटी के बजाउछि जे कि ताकर तो सब नाविक बा सब क्रू मेंबर समस्त मृत्युवरण करथिले जेतेबेले समुद्र रे बुडीबा को जाउछन्ति बा मरिबा को जाउछन्ति जेतेबेले सर राल्फ रॉवर सेतबेले तांको लागुतला जेमती समुद्रर अतल गर्भरे जे शैतान Inchcape रो घंटी को धरी तांकर मृत्युर घंटी बजाउछि. But even is his dying fear, one dreadful sound could the rover hear. से सुनी पारले a sound as if with the Inchcape bell जेमती Inchcape bell रो घंटी को के बजाउछि. The devil below was ringing his knell, and it was actually his death knell that the devil himself was ringing beneath the water. See, he himself is a devil. So does the rover get punishment for his sinful works? तांकर जो पाप कार्य थिला सेतपय से punishment पाइले. Robert Southey is a poet who always delivers a teaching through this poem. This too is not an expectation. कविरा जो से कहउचंती जे अन्यर अमंगल पांचे से निजर स्वार्थ पे अन्यर क्षति साधन करे से भी ईश्वर दृष्टि पापी बोली ताकू परिगणित करा जाए. The poem underlines the truth of poetic justice. So it is all about your poem, the Inchcape Rock.